यह है पानी के अंदर उड़ने वाला परिंदा डिपर, दुनिया की इकलौती एक्वेटिक सॉन्ग बर्ड। यह अल्लाह की बनाई गई एक खास मखलूक है जो अपनी पूरी जिंदगी पानी के पास बिताती है। डिपर अपना घोंसला तेज बहते झरने के पीछे बनाती है ताकि शिकारी इनके बच्चों तक न पहुंच सके। यह परिंदा अपना और अपने चूजों का पेट भरने के लिए पानी के अंदर वर्म्स, इंसेक्ट्स और छोटी मछलियों का शिकार करता है। डिपर जब पानी में डाइव लगाकर अपने पंखों से तैरता है तो ऐसा लगता है जैसे पानी के नीचे उड़ रहा हो। अल्लाह ने इसे ऐसा बनाया है कि इसके पंख हाइड्रोफोबिक होते हैं, यानी पानी इसके पंखों पर नहीं टिकता। जब यह अपने चूजों तक खाना पहुंचाने के लिए तेज बहते झरने को चीरकर गुजरता है तो इसे देखकर यकीन होता है कि अल्लाह ने हर मखलूक को उसके हालात के मुताबिक सहूलत दी है।